Thank Good you. evening, everybody. Let's start the session. It's 4 o'clock. Welcome to the session on ensuring psychological well-being for elders. As we all know, COVID has not been an easy year for any of us, and elderly more so if they can't move out, if they can't go for walks, if they can't meet their neighbors, friends, etc. It can probably have multifold effects on their well-being, physical and mental. And so without taking much more time, I hand over this discussion to Dr. Aman Khera, my colleague and co-founder at Care for Parents, and Dr. Akshay Kumar from Artemis. Over to you both. Good evening, everybody. I'm Dr. Aman Khera, and I'm as mentioned, I'm the co-founder of Care for Parents. Today, we welcome you all on a session for discussion on how to ensure psychological well-being for elders. Now, we all are very careful about our physical health. We take our medications, hum apni dawai lete rehte hain regularly, hum chahte hain ki hum theek rahe, hum physically apni fitness dekhte hain. We look after our health because that we know it has to happen. But how many times have we thought that how is our psychological health? How is our mental health? What is the stress factor in me? We never think about it. There are reasons for that. I'll start off with a very good example. Everybody, as the time passes, as the life moves on, we always feel, abhi stress hai, koi baat nahi, it will get all right. I am growing up, my children are young, let them grow up, let them pass their 12th standard, I will be more comfortable. Time passes, it happens. Then the time passes, we feel, chalo, let the college get over, let them get settled in their work, I will be happy. Time further passes, then we feel, let the children get settled, let them get married, let them get a job, I will be more comfortable. Ye bhi ho jata hai. Aage vak chalta hai, unke bachche ho jate hain. We always keep on procrastinating ke yes, I will get all right, I will be more comfortable, my stress will go down once this thing happens. Time passes, vak nikal jata hai, lekin ye stress factor kabhi khatam nahi hota. This stress factor has an impact on our psychological health, which we are not aware. Hum sochte hain ye to hona hi hai. This is a part of normal life. What is there in it? We never think that how mentally strong or how psychologically comfortable or happy we are. There is a direct relation. It has been found by the scientists and the doctors that there is a direct relation between psychological health and physical health. Jo log psychologically healthy hain, wo physically bhi healthy rehte hain. और जो लोग फिजिकली हेल्दी हैं वो साइकोलॉजिकली भी हेल्दी रहते हैं. दिस इज व्हाट द डॉक्टर्स हैव प्रूव्ड. टुडे वी आर मीटिंग हियर जस्ट टू अंडरस्टैंड दैट एज वी ग्रो ओल्ड फॉर आवर सीनियर्स फॉर आवर एल्डर्स फॉर आवर पेरेंट्स हाउ कैन वी एंश्योर और फॉर आवरसेल्फ आल्सो हाउ कैन वी एंश्योर दैट साइकोलॉजिकल वेलबींग इज देयर. इस चीज के लिए वी हैव इन्वाइटेड डॉक्टर अक्षय कुमार. डॉक्टर अक्षय कुमार के बारे में जितना बोला जाए वो कम है क्योंकि उनकी जो लिस्ट मेरे पास आई थी उनकी अचीवमेंट्स की वो कभी खत्म होने वाली नहीं है. ही इज अ एसोसिएट कंसल्टेंट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड बिहेवियरल साइंसेज फ्रॉम आर्टेमिस हॉस्पिटल इन गुरुग्राम. ही इज अ हाईली एजुकेटेड स्कॉलर. ही हैज डन हिज ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन एंड PhD डॉक्टरेट फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी इन साइकोलॉजी. आई थिंक दैट्स अ ग्रेट अचीवमेंट. He is a visiting professor and HOD at IIIT Delhi. He has been he's a renowned doctor with multiple awards, and he has also been associated with Howard University in USA. I welcome Dr. Akshay Kumar. Doctor, आपका स्वागत है. Thank you so much. It's very nice to be here. और अगर हम थोड़ी सी light डाल पाएं और लोगों को जागरूक कर सकें. Divya. Mind and body are connected with each other, and how things that go on in the mind affect the body, and why just affect the body, affect the mind itself. Healthier कर सके, ये बहुत powerful है. Life becomes really, really healthy after that. And after all, life का जो end goal है वो यही है कि हम जिंदगी में खुश रहें. डॉक्टर साहब, मैं हमारे हमारे साथ हमारे मेंबर्स हैं. दे आर ऑल सीनियर्स एल्डर्स एंड आई एम श्योर मोर विल बी जॉइनिंग सून. मैं
आप डिस्कशन आपने करनी है। मैं सिर्फ एक सवाल आपसे शुरू में बोलना चाहता हूँ जो कि काफी लोगों के माइंड में आता होगा कि व्हाट आर दी चैलेंजेस व्हाट एल्डर पीपल फेस। चैलेंज सब फेस करते हैं लेकिन वो उनको महसूस नहीं होता कि ये उनके लिए चैलेंज है, विच इज प्रोबेबली अफेक्टिंग देयर साइकोलॉजी। सो व्हाट आर द चैलेंजेस व्हिच एल्डरली पीपल फेस एंड हाउ डज इट अफेक्ट द साइकोलॉजिकल हेल्थ। Right, so there are many challenges that elderly people face, and see, like you rightly said, and it's a very right thing to say, ki challenges sab log face karte hain. Agar aap sirf mind ki baat kare to depression, anxiety, jisko hindi mein ghabrana bhi bolte hain, ya fir udaas rehna, ye sari cheezein jo hai ye life ka part hoti hain. Emotions jo hain wo kudrat ne diye hain aapko. Emotions kabhi positive hote hain, kabhi itne positive nahi hote, jinko hum negative emotions bolte hain. Khair, agar aap mujhse poochhe to negative वो एक कारण की वजह से होते हैं, कुदरत ने कारण की वजह से दिए हैं। और कई लोग जो है परेशान रहते हैं कि हमें घबराहट ज्यादा होती है या फिर रात को नींद नहीं आ रही या फिर डर लग रहा है, तो बहुत ही नॉर्मल है। सबसे पहले तो अपने आप को ये बताएं कि ये नॉर्मल है, दीज आर वेरी नॉर्मल इमोशन दैट पीपल गो थ्रू। इफ समबडी इज हैविंग एंग्जायटी, हम बोलते हैं बहुत ही नेगेटिव इमोशन, राइट? एंग्जायटी इज अ नेगेटिव इमोशन, दैट प्रोबेबली इज नॉट राइट, बिकॉज एंग्जायटी इज अ न्यूट्रल इमोशन, इट्स अ नेचुरल इमोशन, एंड नेचर हैज गिवन दैट इमोशन फॉर अ पर्पस। इट्स नॉट समथिंग व्हिच इज रॉन्ग दैट हैज हैपेंड टू यू। फॉर एग्जांपल, इफ यू आर वॉकिंग इन द रोड एंड सडनली देयर इज अ टाइगर इन फ्रंट ऑफ यू, ऑफ कोर्स यू शुड गेट अफ्रेड, यू शुड बी एंग्शियस सो दैट यू कैन सेव योर लाइफ, राइट? एवरी इमोशन दैट हैज बीन गिवन टू यू इन इज So, जो इमोशंस हैं उनको अगर हम उन्हें कंट्रोल करना सीख जाए, राइट? सो जैसे मैंने कहा, कोई भी इमोशन नेगेटिव नहीं होता, हर एक इमोशन का एक पर्पस होता है। देयर इज अ पर्पस टू एवरी इमोशन दैट वी हैव। द ओनली थिंग इज दैट इफ वी आर एबल टू कंट्रोल दोज इमोशंस सो दैट दे आर नॉट ट्रिगर्ड इन द रॉन्ग प्लेस, देन वी आर इन अ स्टेट ऑफ एम्पावरमेंट। हमारे पास एक पावर है कि हम जब चाहें जो चाहें वो सोचें, जब चाहें जो चाहें वो महसूस करें, जब हम ऐसे इमोशन जो महसूस ना करना चाहें वो हमारे हाथ में हो कि हम उसे कैसे कंट्रोल कर पाएं। अगर हमारे पास ये शक्ति है, हमारे पास ये नॉलेज है, देन लाइफ बिकम्स वेरी इजियर। सो कमिंग स्ट्रेट टू द पॉइंट, सम चैलेंजेस दैट एल्डरली पीपल कैन फेस आर लो मूड्स, एंग्जाइटी, जैसे हम घबराना कहते हैं, probably midlife crisis बोलते हैं, midlife crisis। एल्डरली में थोड़ा आजकल देखा गया कि मिडलाइफ पहले होता था 50-55 में मिडलाइफ क्राइसिस होता था, अब ये देखा गया कि इसका जो टाइम है वो शिफ्ट हो गया है, वो 65-70 में आ रहा है, बिकॉज पीपल द लॉन्जेविटी ऑफ वर्किंग हैज इंक्रीज्ड। सो जो पहले इंसान 50-55 साल में रिटायर हो जाता था, वो आजकल 60-65 साल तक काम कर रहा है, एंड सडनली वो मिडलाइफ क्राइसिस जो है वो 60-65 पे हिट करती है कि अब क्या करें जिंदगी में, अब क्या, अब आगे क्या, व्हाट नेक्स्ट। सो ये सारी चीजें हैं जो जो सर्टेन प्रॉब्लम दैट पीपल कैन हैव, एंड देयर इज अ सॉल्यूशन टू ऑल ऑफ दिस। मेरे ना माइंड मेरे एक माइंड में क्वेश्चन आ रहा था दैट कैन वेलबींग एंड हैप्पीनेस बी इंक्रीज्ड, इज देयर अ वे? ऑफ कोर्स स्ट्रेस तो फैक्टर रहता है, जैसे हमने डिस्कस किया है पहले, एंड अगर करें कि ये वेलबींग और हैप्पीनेस फैक्टर्स हमारे इंक्रीज हो सके। बिल्कुल, सो वेलबींग एंड हैप्पीनेस कैन ऑफ कोर्स बी इंक्रीज्ड, एंड देयर इज अ साइंस टू इमोशंस, राइट? वी ऑल नो दैट देयर इज अ साइंस टू इमोशंस। अब साइकाइट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट आपने सुना है एग्जिस्ट करते हैं, कई लोग आप उनके पास गए भी होंगे, और अगर आप नहीं गए तो आपको पता है कि होते हैं। सो जो साइकाइट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट हैं उनको साइंस ऑफ इमोशंस पढ़ाया जाता है कॉलेज में, मेडिकल कॉलेज में, कि डिफरेंट इमोशंस हैं उनको कैसे डील करा जाएगा, और अगर वो थोड़े से ऊपर नीचे हो जाए तो उनको ठीक भी कैसे किया जाए, राइट? सो इफ देयर इज अ साइंस टू डिप्रेशन, जो दवाई दे के कभी कभार डॉक्टर्स ठीक कर लेते हैं, देयर इज अ साइंस टू एंग्जाइटी, जिसके ऊपर इतनी रिसर्च हो रखी है, दवाई दे के वो भी ठीक हो जाती है, सो देन देयर इज ऑल्सो अ साइंस टू डिफरेंट इमोशन, टू पॉजिटिव इमोशन लाइक हैप्पीनेस, राइट? पर हम उसके बारे में बात ही नहीं करते, हम सिर्फ नेगेटिव इमोशन की साइंस के बारे में ही बात करते हैं। सो देयर इज ऑल्सो अ साइंस टू पॉजिटिव इमोशन, एंड इफ वी कैन स्टडी दैट साइंस, एंड वी कैन एक्चुअली इनकलकेट पॉजिटिव इमोशन। सो इट्स positive, inculcating positive emotion is a skill. It's just like learning how to play chess, right? अगर आप chess खेलना सीख सकते हो तो आप happiness भी सीख सकते हो। So happiness के मैं आपको बता देता हूँ, there are two components of happiness. Brief में बताऊँगा because of course हमारे पास इतना time नहीं है. There are two components of happiness. अगर आपके पास pencil और paper है तो I will request you to write it down. जो happiness है, happiness के दो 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 components होते हैं,
एक होता है प्लेजर, प्लेजर का मतलब होता है अच्छा महसूस करना, और दूसरा होता है मीनिंग, मीनिंग या फिर पर्पस इन लाइफ, कि आपकी लाइफ में क्या पर्पस है, आपकी लाइफ में क्या मीनिंग है, राइट। तो पहले ये मैं सोचा जाता था कि अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं वही खुशी है, उसी को खुशी बोल देते थे। पर फिर ये रिसर्च करी गई कि सिर्फ अच्छा महसूस करना खुशी नहीं होती, क्योंकि अगर किसी ने अल्कोहल पी, दारू पी, तो उसके बाद वो अच्छा महसूस करता है, पर क्या वो खुशी है? नहीं। खुशी खुशी जो है वो सिर्फ अच्छा महसूस करना नहीं है, खुशी का एक दूसरा कंपोनेंट भी है, वो है कि आप लाइफ में क्या करना चाह रहे हो आगे, क्या पर्पस है आपकी लाइफ का। आप लाइफ में अगर आगे कुछ देखते हो और आप उसमें कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाह रहे हो, तो आपको एक लाइफ में एक सेंस ऑफ मीनिंग मिलता है, सेंस ऑफ पर्पस मिलता है, जिसकी वजह से जो आपकी प्लेजरेबल फीलिंग्स हैं वो बढ़ जाती है। तो अक्सर देखा गया है जो लोग खुश नहीं होते उनकी लाइफ में एक ना एक चीज मिसिंग होती है, या तो प्लेजर मिसिंग होता है या तो पर्पस मिसिंग होता है। इसका भी मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ कि प्लेजर कैसे मिसिंग हो सकता है लाइफ में। तो फॉर एग्जाम्पल, कोई एक इंसान है जो बहुत मेहनत करता है, रोज ऑफिस जाता है, बहुत काम करता है और चाह रहा है कि उसके बच्चों की लाइफ बहुत अच्छी हो जाए, और तो वो सुबह से शाम तक अपनी अपने ऊपर कॉन्सेंट्रेट ना करके सिर्फ फ्यूचर के बारे में सोच रहा है और अपने काम में लगा हुआ है, जैसे डॉक्टर रमन बता रहे थे इससे पहले। तो वो अपनी लाइफ में कुछ भी प्लेजरेबल एक्टिविटी नहीं कर रहा अपने लिए, वो सिर्फ एक एक पर्पस की तरफ चल रहा है कि मेरा पर्पस है कि मेरे बच्चे अच्छे से सेटल हो जाए, तो मुझे उसके लिए बहुत पैसा कमाना है, मुझे उसके लिए बहुत सक्सेसफुल होना है, और वो सिर्फ फ्यूचर के बारे में सोचे जा रहा है, और आज को वो भूल गया, देयर इज नो प्लेजर इन हिज लाइफ लेफ्ट राइट। और दूसरे तरीके के लोग क्या है, जो सिर्फ प्लेजर में इंडल्ज करते हैं पर उनकी लाइफ में कोई मीनिंग नहीं है। जो लोग कहते हैं यार कल किसने देखा है, आज जी लो जितना जीना है, आज मस्ती कर लो जितनी करनी है, तो वो लोग फिर गैम्बलिंग भी करते हैं, वो लोग अल्कोहल में भी इंडल्ज करते हैं, वो लोग और भी ऐसी चीजों में इंडल्ज कर सकते हैं, तो उनको प्लेजर तो बहुत दे रहा है पर फ्यूचर में कुछ नहीं दिख रहा। तो कुछ टाइम के बाद वो चीजें आपको प्लेजर देना बंद कर देती हैं। तो क्या होता है, पहले इंसान दो पैग पीता है अल्कोहल के, उसको बहुत अच्छा लगता है, फिर कुछ टाइम का होता है कि वो दो पैग से उसको मजा नहीं आ रहा, तो दो के चार बना देता है, फिर कुछ टाइम का क्या होता है, चार से भी मजा नहीं आ रहा, चार के आठ बना देता है, तो उसकी एक लिमिट आ जाती है, और उसके बाद वो ही चीजें उसको प्लेजर देना बंद कर देती है, और फिर वो स्लोली डिप्रेशन में चला जाता है। तो सिंपल मतलब ये है कि प्लेजर अपने आप में आपको कभी खुशी नहीं दे, हैप्पीनेस नहीं दे सकता, और मीनिंग्स अपने आप में आपको कभी हैप्पीनेस नहीं दे सकता। ये दोनों मोटरसाइकिल के दो पहियों की तरह, और इन दोनों को एक साथ आपको रखना है, तभी आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आएगी। तो और बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, मैं आपको चाहता हूं कि आप लिखो ये, कि आप दो कॉलम बनाओ, मैं आपको दिखाता हूं कैसे। अगर फॉर एग्जांपल ये पेपर है आपका, तो आप एक कॉलम बनाओ यहां पे, यहां पे लिखो प्लेजर और यहां पे लिखो पर्पस, सिंपल ठीक है। एक जगह लिखो प्लेजर, एक जगह लिखो पर्पस। अब आप ऐसे तीन चीजें लिखो जो आपको प्लेजर देती हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी को अगर डांस करना बहुत अच्छा लगता है, तो यहाँ पे लिखे डांस, डांस करने से उनको खुशी मिलती है, प्लेजर मिलता है। या फिर अगर कोई यहाँ पे किसी को गोल्फ खेलना अच्छा लगता है, यहाँ पे लिखे गोल्फ, गोल्फ खेलना बहुत अच्छा लगता है। किसी को गार्डनिंग करनी बहुत अच्छी लगती है, यहाँ पे लिखे गार्डनिंग, तो गार्डनिंग करना बहुत अच्छा लगता है, जब भी गार्डनिंग करते हैं तो प्लेजर मिलता है राइट। किसी को दोस्तों से मिलना बहुत अच्छा लगता है, पार्टीज पे जाना बहुत अच्छा लगता है, यहाँ पे लिखे गोइंग टू पार्टीज, जो भी आप सबके लिए अलग अलग होगा राइट। और फिर नेक्स्ट कॉलम क्या है, पर्पस। पर्पस का क्या मतलब है, कि आप लाइफ में क्या करना चाह रहे हो, आपकी लाइफ का मीनिंग क्या है, आपकी लाइफ आप किस वजह से जी रहे हो। सो इस एक एक उम्र के बाद मेरे पास कई लोग आते हैं जो आके कहते हैं कि जब तक तो हम काम कर रहे थे तब तक तो एक पर्पस था, जॉब पे जाना है, पैसे कमाने हैं, घर चलाना है, परिवार चलाना है, तो एक पर्पस था, सेंस ऑफ मीनिंग था, बच्चों को पढ़ाना है, उनका फ्यूचर बनाना है। अब रिटायर हो गए, अब समझ ही नहीं आ रहा क्या पर्पस है। तो इस वक्त देखा गया है कि इस वक्त पर्पस लाइफ में पर्पसेस चेंज होते हैं, हमेशा ऐसा नहीं है कि जो आपकी लाइफ में शुरू में पर्पस था वो सेम रहेगा, पर्पसेस लाइफ के चेंज होते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग देखे गए हैं जो अपनी लाइफ के हायर पर्पसेस पे मूव करते हैं आफ्टर पर्टिकुलर एज। तो अगर पहले आपकी लाइफ में था पर्पस कि आपको बच्चों को आगे पढ़ाना है, उनकी लाइफ सेटल करनी है, तो हो सकता है पर्पस बदल जाए, अब कोई एनजीओ खोलनी है, गरीबों की सेवा करनी है, या फिर किसी को लाइफ में किसी अंडर प्रिविलेज लोगों को पढ़ाना है, यू नो, और प्रॉब्ली नेचर कंजर्वेशन करनी है, क्लाइमेट कंजर्वेशन कर लोगों की, या फिर
हो सकता है घर के रिश्ते अच्छे करने हैं, इट कुड बी पर्सनल पर्पसेस, प्रोफेशनल पर्पसेस और प्रोबेबली कम्युनिटी पर्पसेस, कुछ भी हो सकता है, राइट? तो आपका पर्पस इंडिविजुअल है, आपको पता होना चाहिए कि आपका अपना पर्पस क्या है. तो अब यहाँ पे आपको लिखने एटलीस्ट 3 पर्पसेस ऑफ योर लाइफ, और ये नहीं चलेगा कि अब कोई पर्पस नहीं बचा. अगर नहीं बचा तो नया पर्पस बनाओ, नया मीनिंग बनाओ लाइफ में, क्योंकि इसके बिना हैप्पीनेस आ ही नहीं सकती. यू हैव टू हैव अ मीनिंग कि आप जो रोज अपनी लाइफ जी रहे हो, रात को जो सो रहे हो, आपकी जिंदगी, आपके दिमाग में एक उम्मीद है कि मैं ये कर रहा हूँ, ये कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, उसी से ही वेलबींग आएगी. अगर इंसान को ये लगने लग जाए कि मैं जीऊं ना जीऊं, उसका कोई फर्क ही नहीं है, किसी को कोई लेना देना ही नहीं है, कोई लाइफ में किसी को फर्क ही नहीं पड़ता, तो फिर उस लाइफ का जो है, लाइफ में जीने में मजा कम हो जाता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि कुछ है ही नहीं लाइफ में जीने में, जिए ना जिए किसी को भी फर्क ही नहीं पड़ता. बट अगर आपको लाइफ में एक मीनिंग मिल जाए कि हाँ, जो आप कर रहे हो उससे लोगों को फर्क पड़ रहा है, तो लाइफ में मजा आने लगता है. सो प्लेजर एंड पर्पस, तो आपको 3 चीजें लिखनी है जो आपको प्लेजर देती है, और 3 चीजें लिखनी है जो आपके लाइफ का पर्पस है. और अगर आपका आपके दिमाग में पर्पस नहीं आ रहा, तो मैं आपको 5 मिनट देता हूँ, पर आपको अभी लिखना पड़ेगा. अभी बनाओ, नया पर्पस बनाओ. पुराना पर्पस खत्म हो गया अगर, तो नया बनाओ अब, राइट? और लिखो उसको. फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि आप ये प्लेजर अपनी लाइफ में अचीव करने के लिए क्या कर रहे हो. सो फॉर एग्जाम्पल, किसी का सिंगिंग है, किसी का डांसिंग है, किसी का गार्डनिंग है, तो आप कुछ कर रहे हो उसका, या फिर छूट गई वो चीजें, मजा आता था करने में पर छूट गई, अब कर नहीं पा रहे, टाइम नहीं मिल रहा. तो अब एक स्ट्रेटेजी बनानी है कि ये लाइफ में कैसे वापस किया जाए. हफ्ते में 3 दिन कोई क्लासेस ज्वाइन कर ली जाए, या हफ्ते में 3 दिन ऐसा कुछ किया जाए जिसमें ये तीनों चीजें आपकी लाइफ में वापस आए, जिनको करने में मजा आए, प्लेजर मिले. और पर्पस में कि एक स्ट्रेटेजी बनानी है कि अब ये जो नए पर्पस आपकी लाइफ में आपने चुने हैं, इनको आप असलियत में लाने के लिए क्या कर रहे हो, राइट? सो फॉरगिव मी, थोड़ा सा जो दिमाग में इंग्लिश वर्ड्स ही आते हैं, तो बीच में थोड़ा सा ऐसा हिंदी में उसको पूरा कन्वर्ट करने की जब मैं कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा ऐसा होता है. बट अगर 3 पर्पस आप लाइफ में पहले आप लिखेंगे, फिर उसके बाद आप ये करेंगे कि इनको लाइफ में लाने के लिए, उनको so that you can start achieving them in the near future. आपकी लाइफ 360 degrees बदल जाएगी. बहुत छोटी सी चीज है, कोई इतनी बड़ी चीज नहीं है, मतलब कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मैं आपको कोई ऐसी साइंटिफिक फॉर्मूलाज नहीं दे रहा, तो ये सिंपल चीज है जो आपकी लाइफ बदल देगी. सिंपल फॉर्मूला फॉर हैप्पीनेस है ये. और लाइफ में हम क्यों क्या चाहते हैं एट द एंड ऑफ द डे? हैप्पीनेस. एट द एंड ऑफ द डे वी लिव लाइफ फॉर हैप्पीनेस, राइट? हम कोई इंसान बड़ा घर खरीदना चाहता है, वो कहता है मेरा एक एम है कि मैं बहुत बड़ा घर खरीदूं. अच्छा ठीक है, तो घर क्यों खरीदना चाहते हो? कि लोग मेरे को कहेंगे कि तेरे पास कितना अच्छा घर है. अच्छा, तो लोग कहेंगे तो क्या होगा? खुशी मिलेगी. तो घूम फिर के सारी चीजें खुशी पे आ जाती हैं. कोई बहुत बड़ी गाड़ी खरीदना चाहता है, अरे बहुत बड़ी गाड़ी क्या होगा उससे? मैं गाड़ी चलाऊंगा तो मेरे को बहुत अच्छा पावरफुल फील होगा. अच्छा, पावरफुल फील होगा उससे क्या होगा? उसको जब वो फील होगा तो खुशी मिलेगी, फिर घूम फिर के बाद खुशी पे आ जाएगी. मैं आपके आप जानते होंगे यंगस्टर्स हैं, इससे शादी करना चाहते हैं या उससे शादी करना चाहते हैं, या ये बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड है, तो क्यों आप इस इंसान से शादी करना चाहते हैं? क्योंकि हम इसे प्यार करते हैं. अच्छा, तो इसे प्यार करते हैं तो क्यों, तो क्या होगा? अगर हम इसके साथ रहेंगे तो खुशी मिलेगी. जिस इंसान से हम प्यार करते हैं उसके साथ रहेंगे तो खुशी मिलेगी. घूम फिर के हर चीज खुशी पे ही आ जाएगी. नीचे लास्ट थिंग हर चीज की खुशी होगी, हैप्पीनेस. तो अगर आपको हैप्पीनेस का फॉर्मूला मिल जाए, तो लाइफ का अल्टीमेट पर्पस हो गया ना वो. ये तो आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताई है कि लाइफ का लाइफ में हैप्पीनेस का फॉर्मूला कैसे निकालना है. बड़ी मस्ट बी इंटरेस्टेड टू नो दैट. एंड आई एम श्योर जो हमारे गेस्ट हैं, इन्होंने किसी ना किसी ने कुछ तो लिस्ट बनाई होगी. और व्हाट हैपेंस इज मेनी पीपल दे स्टॉप डूइंग थिंग्स दैट दे लव डूइंग, दैट गिव्स देम प्लेजर. सो व्हाट आई वांट टू कम्युनिकेट टू अदर्स इज, एंड टू यू एज वेल, इज दैट डोंट स्टॉप डूइंग दिस. सो इफ यू लव्ड समथिंग वंस अपॉन अ टाइम, लाइक इन योर केस म्यूजिक, स्टार्ट डूइंग इट अगेन. Make it a point to give at least 1 hour every day to the things that you love. उससे आप एकदम recharge, phone को recharge करते हैं ना, जैसे phone को 1 घंटा recharge करो, पूरा दिन चलता है. वैसे आपका recharge इन चीजों में है,
आप अपने आप को एक घंटा रिचार्ज कर लो, पूरा दिन चलोगे फिर बहुत मजे से, राइट? तो ये आपका प्लेजर कंपोनेंट हो गया. दूसरा आपका हो गया पर्पस कंपोनेंट. अब ये चीजें हैं दैट यू लाइक. अब इसमें आपको पर्पस ढूंढना है अपना, कि व्हाट इज योर पर्पस इज टू मेक दिस वर्ल्ड इनटू अ बेटर प्लेस. तो आप ये कैसे करोगे? मेक अ स्ट्रेटजी कि वो आपकी लाइफ का एक पर्पस बन जाए, जो आपकी लाइफ का एक मिशन बन जाए. व्हेन यू हैव अ मिशन इन लाइफ, जैसे आपने देखा होगा आर्मी में जवानों में क्या होता है कि जब उनकी जिंदगी में एक मिशन होता है, जब तक वो पूरा ना कर ले वो बैठते नहीं है, चाहे उनको गोली क्यों ना लग जाए, उनके अंदर इतना वो मिशन का वो दे हैव सो मच ऑफ पैशन अबाउट दैट मिशन कि उनको गोली क्यों ना लग जाए वो फिर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो मिशन उनको फ्यूल करता है, वो मिशन उनके लिए पेट्रोल की तरह है. तो जब आपकी लाइफ में एक मिशन होता है तो वो आपको ज्यादा फ्यूल करेगा, और जितना ज्यादा फ्यूल करेगा उतनी आपकी लॉन्जेविटी बढ़ेगी, उतनी आपकी लाइफ बढ़ेगी, क्योंकि एक फ्यूल आपके अंदर डाला जाएगा जब, तो आप वो पूरा करने के लिए जीना चाहोगे. यू वुड वॉन्ट टू लिव टू फुलफिल दैट ड्रीम, राइट? तो इसका एक एक स्ट्रैटेजी बनाओ आप, कि आप इसको कैसे अच्छे से प्रोफेशनली करोगे जो आप करना चाह रहे हो. हाउ वुड यू डू इट मोर स्ट्रैटेजिकली? सो प्रोबेबली दैट वुड बिकम द पर्पस ऑफ योर लाइफ देन. आई थिंक डॉक्टर अक्षय, यू हैव गिवन वन वेरी गुड एग्जांपल. फोन एक घंटा चार्ज करो, पूरा दिन चलता है. बिल्कुल, दिस इज अ वेरी गुड एग्जांपल यू हैव डन, एंड आई एम श्योर एवरी सबने सुना होगा और सबको ये बात समझ आई होगी कि राइट, हफ्ते में एक दिन दो दिन अपना कोई शौक पूरा करो, पूरा हफ्ता निकल जाएगा. बहुत बढ़िया, दैट्स वेरी गुड. एनीवे डॉक्टर अक्षय, आगे चलते हैं. हाँ जी, ठीक है. हाँ जी, तो हम ये बात कर रहे थे कि वेलबींग, हैप्पीनेस, और ये इसके क्या टेक्निक्स हैं जिसको हम जैसे इसको बढ़ा सकते हैं. बिल्कुल, तो बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स हैं जिससे हम हैप्पीनेस जो है अपनी लाइफ में बढ़ा सकते हैं, और वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टेक्निक्स जो है उसको हम बोलते हैं मेडिटेशन. मेडिटेशन जो है जिसको हम हिंदी में बोलते हैं ध्यान लगाना है. जैसे ध्यान लगाना, जैसे मैं अभी बता रहा था कि अशांति का विपरीत होता है शांति, तो आपको ऐसी चीजें करनी पड़ेंगी जिससे शांति मिले. सिंपल सी बात है, अगर भूख लगती है तो खाना खाता है ना इंसान, प्यास लगती है तो पानी पीता है. अगर आपको अशांति फील हो रही है या घबराहट फील हो रही है या रात को नींद नहीं आ रही है, ऐसी चीजें हो रही हैं जिससे आपको परेशानी हो रही है, तो आपको ऐसी चीजें करनी पड़ेंगी जिससे आपको शांति मिले, जिससे आपको रिलैक्सेशन मिले. इंग्लिश में बोलते हैं रिलैक्सेशन, ठीक है, क्योंकि एंग्जाइटी का ऑपोजिट क्या होता है? रिलैक्सेशन. आप ये नहीं कह सकते कि आपको घबराहट भी हो रही है और आपको मजा भी आ रहा है. ये तो दोनों चीजें बिल्कुल ही ऑपोजिट हो गई, विपरीत हो गई है ना. तो या तो आपको घबराहट हो रही होगी, या तो मजा आ रहा होगा, या तो आराम आ रहा होगा, या तो रिलैक्सेशन हो रही होगी. और रिलैक्सेशन अचीव करने के लिए, आराम पाने के लिए मेडिटेशन करनी बहुत जरूरी होती है. मेडिटेशन क्या है? मेडिटेशन आपको दिन भर ऐसे ध्यान लगा के बैठ नहीं है उसके लिए. कई ये काफी अफवाहें हैं कि मेडिटेशन करने के लिए मन को शांत करने पूरा काफी डिस्टर्बेंस है. हाँ, पूरा पूरा दिन ध्यान में बैठना, ऐसा ये अफवाह है. आपको सिर्फ और सिर्फ दिन के 20 मिनट निकालने हैं, ज्यादा नहीं, सिर्फ 20 मिनट. ये तो मतलब इतना टाइम तो इंसान वॉशरूम में स्पेंड कर लेता है. सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट आपको दिन के निकालने हैं. 20 मिनट अगर आप रोज मेडिटेशन कर लो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, और एग्जैक्ट टाइम भी बताया था, 21 दिन के अंदर अंदर साइंटिफिकली देखा गया, 21 दिन के अंदर अंदर आपका मन जो है वो शांत हो जाएगा. आपको चीजें जो है तंग करनी बंद कर देंगी, आपको जो अगर घबराहट होती थी वो घबराहट होनी बंद हो जाएगी, अगर आपको रात को नींद नहीं आती थी तो अच्छे से नींद आनी शुरू हो जाएगी. और कैसी मेडिटेशन करनी है वो भी मैं आपको सिखा देता हूँ. अभी 2 मिनट लगेंगे आपको, मैं 2-3 मिनट में उसका एक डेमो दूंगा. आपको वही चीज 20 मिनट तक करनी है, सिंपल, ठीक है? तो आपको छोटा सा डेमो देता हूँ. आराम से बैठ जाइए, जहां पर भी है, जहाँ पे भी अपने सोफे पे बैठे हैं, बेड पे बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं, आराम से किस जो कंफर्टेबल पोजीशन है उसमें बैठिए. कोई मेडिटेशन वाले पोज में बैठने की जरूरत नहीं है, कोई पोजीशन में मुद्रा में बैठने की जरूरत नहीं है. जहाँ जैसे बैठे हैं वैसे ही कंफर्टेबली बैठ जाइए, जैसे कंफर्टेबल लगे. लेटना है लेट जाइए, बैठना है बैठ जाइए, जैसे अच्छा लगे बैठ जाइए, ठीक है? और अब अपनी आंखें बंद कर लीजिए, अपनी आंखें बंद कर लीजिए और 3 गहरी सांसें भरें. 3 गहरी सांसें, बिल्कुल हवा जो है वो पेट तक जाए. इतनी गहरी सांसें लीजिए कि हवा बिल्कुल पेट तक जाए. 3 गहरी सांसें भरें कि हवा आपके बिल्कुल पेट तक जाए.
बहुत अच्छे। और ये गहरी सांसें लेते रहिए, जब तक मैं ना बोलूं तब तक आंखें ना खोलिएगा, आंखें बंद रखिएगा। कीप योर आईज क्लोज्ड, अपनी आंखें बंद रखिएगा और सारा का सारा ध्यान जो है वो अपने नाक के नीचे वाले हिस्से में, जहां से आप सांसें अंदर लेते हैं वहां पे लाके लगा दीजिए। सारा का सारा ध्यान जो है वो अपने नाक के नीचे वाले हिस्से में लाकर लगा दीजिए, जहां से आप सांसें अंदर लेते हैं। आपको अगले 2 मिनट के लिए ये करना है कि आपका मन एकदम खाली हो जाए, कोई सोच ना आए, कोई विचार ना आए, एकदम खाली, एकदम खाली बर्तन की तरह, कि उसमें कुछ ना हो। अगर मन में फिर भी कोई सोच आती है या कोई विचार आता है तो धीरे से एक सफेद रस्सी की मदद से अपने ध्यान को खींचकर वापस लेकर आइएगा और अपने नाक के नीचे वाले हिस्से में एक हुक की मदद से वापस लगा दीजिए, अपनी चलती हुई सांसों को देखने में। सारा का सारा ध्यान अपनी चलती हुई सांसों को देखने में लगा दीजिए, कहां से आप सांस अंदर ले रहे हैं, कहां से आप सांस बाहर छोड़ रहे हैं, सबसे पहले कहां हवा टच करती है आपको और अंदर चली जाती है, आखिरी बार कहां पे हवा टच करती है बाहर निकलते हुए या फिर बाहर गायब हो जाती है। जो आप हवा अंदर ले रहे हैं वो शायद हल्की सी ठंडी है, जो हवा बाहर छोड़ रहे हैं वो शायद हल्की सी गर्म है। सारा का सारा ध्यान अपनी चलती हुई सांसों को देखने में लगा दीजिए। अगर मन में फिर भी कोई सोच आए या कोई विचार आए तो हल्के से अपने ध्यान को एक सफेद रस्सी की मदद से खींचकर वापस लेके आइए और अपने नाक के नीचे वाले हिस्से में एक हुक की मदद से वापस लगा दीजिए, अपनी चलती हुई सांसों को देखने में, अपने मन को एकदम खाली करते हुए, एकदम खाली, सोच से मुक्त, विचारहीन, जिसे कहते हैं एकदम सुन हो जाना, कोई सोच ना हो, एकदम रिलैक्स्ड, डीपली रिलैक्स्ड, गहरे आराम में मन एकदम आता हुआ। अगर फिर भी मन में कोई सोच आती है या कोई विचार आता है तो धीरे से एक सफेद रस्सी की मदद से अपने ध्यान को खींच के वापस लाइएगा और अपने नाक के नीचे वाले हिस्से में एक हुक की मदद से वापस लगा लीजिएगा, अपनी चलती हुई सांसों को देखने में, अपने मन को एकदम खाली करते हुए, सोच से मुक्त, गहरे आराम में। शायद पहली बार आपका मन, आपका दिमाग सोच से मुक्त और इतने आराम में आता हुआ। और यही जो आराम आप अभी महसूस कर रहे हैं कि आप कभी भी अपनी लाइफ में कैसे भी वापस ला सकते हैं, क्योंकि ये आप ही के अंदर से आया है, ये आप ही का अपना है। अगर आप अभी ये महसूस कर सकते हैं तो आप कभी भी कर सकते हैं, चाहे सुबह हो, चाहे शाम हो, चाहे रात हो। जैसे अब मैं 1, 2 और 3 गिनूंगा, 3 के काउंट पे आप अपनी आंखें खोल लीजिएगा। 1, स्लोली धीरे से वापस आते हुए 2, और पूरी तरीके से आंखें खोलकर 3। 1, 2, 3 वाइड अवेक, 2, 3, 4, 5 वाइड अवेक, आंखें खोल लीजिए और गहरी सांस लीजिए और बढ़िया से महसूस। तो ये जो मैंने अभी आपको कराया 2 मिनट में, ये आपको 20 मिनट तक सेम चीज करनी है। अपने मन को 20 मिनट तक एकदम सोच से मुक्त कर देना। उससे क्या होगा कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम आपको अपने सोच पे नियंत्रण आ जाएगा, आपको अपने सोच पे कंट्रोल आ जाएगा। शुरू में क्या होगा कि आप ये करना चाहेंगे, जितना कंट्रोल करना चाहेंगे उतनी सोच ज्यादा आएगी, कुछ ना कुछ किसी ना किसी चीज के बारे में सोचते रहोगे, इसने ऐसा क्यों कह दिया, उसने ये क्यों कर दिया, कल ये करना है, रात को खाने में क्या बनाना है, इस चीज का बुरा लग गया, उस चीज का अच्छा लग गया। तो क्या होता है कि जितना आप अपनी सोच को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो उतनी सोच ज्यादा आती है। पर धीरे धीरे प्रैक्टिस जितना आप करते जाओगे, एक दिन किया,
दो दिन किया, तीन दिन किया, चार दिन किया, धीरे धीरे आप प्रैक्टिस से बेटर होते जाओगे, उतना आपका कंट्रोल बढ़ता जाएगा। फिर एक समय ऐसा आएगा जब आप चाहोगे तब आप सोचोगे, जब आप नहीं चाहोगे तब आप नहीं सोचोगे, इतना कंट्रोल आ जाएगा आपको अपनी सोच पे। और वो जिस दिन वो कंट्रोल आ जाएगा, आपकी लाइफ से सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी, सारी अशांति खत्म हो जाएगी, सारी टेंशन खत्म हो जाएगी। क्योंकि टेंशन आती कहाँ से है? टेंशन सोच से ही तो आती है। जब आप सोचते हो यार इसने ऐसा क्यों बोल दिया, इसने ऐसा क्यों कर दिया, रात को लोग कहते नींद नहीं आती, क्यों नहीं आती, दिन भर रात भर दिमाग चलता रहता है कि क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, आगे क्या होगा, पीछे क्या हुआ था, इंसान बस सोचता रहता है। और जब वो सोचता रहता है तो उसकी चिंता बढ़ती है, उसकी टेंशन बढ़ती है, उसकी एंग्जाइटी बढ़ती है, उसकी परेशानी बढ़ती है। तो जब आप जैसे जैसे आपके दिमाग में आपका कंट्रोल बढ़ जाएगा, आप अपनी सोच को कंट्रोल कर पाओगे कि जब अगर नहीं सोचना तो नहीं सोचना, उतना कंट्रोल अगर आ जाए अपनी सोच पे तो सारी टेंशन खत्म जिंदगी में, लाइफ विल बिकम ब्यूटीफुल। आपने बहुत बढ़िया चीज एक डेमोंस्ट्रेट कराई है, इट इज रियली इंटरेस्टिंग, और आई एम श्योर सबने किया होगा और सोचा होगा इसके बारे में, एंड आई एम वेरी पॉजिटिव कि काफी हम में से काफी लोग अब ये करना शुरू भी कर देंगे, बिकॉज इट इज टेंशन के अलावा इट इज एक्चुअली आई एम श्योर इट गोइंग टू बी वेरी रिलैक्सिंग, रिलैक्सेशन बड़ी हो जाएगी माइंड में और जो बॉडी की जो टेंशन है वो कम हो जाएगी। That's very good. बिल्कुल। तो एक आगे बढ़ते हुए और कुछ ऐसा है जो आप बता सकते हैं जिससे like what we were talking about happiness and any technique to improve the happiness or enhance the well-being? हाँ बिल्कुल। तो जैसे मैंने अभी आपको एक तो ये बताया meditation, और specially ये वाली meditation बहुत तरीके की होती है, इसको mindfulness meditation बोलते हैं, specially ये वाली meditation। तो एक तो ये हो गया, दूसरा क्या है, exercise करना। एक्सरसाइज इन द सेंस रोज, और अगेन बहुत ज्यादा टाइम एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं, रोज 15 मिनट एक्सरसाइज कीजिए जिससे पसीना आए। क्या होता है कि एक्सरसाइज करने से बॉडी में हार्मोन प्रोड्यूस होता है, एक न्यूरोट्रांसमीटर प्रोड्यूस होता है जिसका नाम होता है सेरोटोनिन। कईयों ने सुना होगा, कईयों ने नहीं सुना होगा। सेरोटोनिन एक ऐसा हार्मोन होता है शरीर का जो खुशी देता है, हैप्पीनेस देता है। तो हैप्पीनेस जो है, ये जो हार्मोन है सेरोटोनिन जो है न्यूरोट्रांसमीटर, ये सिर्फ और सिर्फ एक्सरसाइज करने से प्रोड्यूस होता है। जब देखा होगा आपने, जब आप एक्सरसाइज करते हो, कभी आप वॉक करके आए हो, लंबी वॉक करके आए हो, गार्डन में वॉक करने गए, उसके बाद बहुत अच्छा लगता है, इंसान कहता है कल से रोज करेंगे, फिर कुछ ना कुछ किसी ना किसी वजह से आलस आ जाता है और इंसान नहीं कर पाता, पर उस वक्त बहुत अच्छा लगता है, ऐसा लगता है अरे यार बहुत अच्छा लग रहा है कल से रोज करेंगे। क्यों अच्छा लगता है उसका? क्योंकि शरीर में एक हार्मोन प्रोड्यूस होता है जिसका नाम है सेरोटोनिन, वो एक्सरसाइज करने से नेचुरली प्रोड्यूस होता है। तो अगर आप रोज 15 मिनट एक्सरसाइज करेंगे तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम आपके हैप्पीनेस लेवल्स जो है वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपकी बॉडी में वो सेरोटोनिन जमा होता रहेगा। रोज 15 मिनट करेंगे रोज सेरोटोनिन आएगा, अगले दिन 15 मिनट करेंगे अगले दिन फिर आएगा, उसके अगले दिन करेंगे उसके अगले दिन फिर आएगा, तो ऐसे वो जमा होता रहेगा सेरोटोनिन। और जब वो जमा होता रहेगा प्लाज्मा लेवल पे, आपको उसका बढ़ता जाएगा, तो आपकी हैप्पीनेस लेवल्स बढ़ती जाएंगी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। तो एक तो ये हो गया, तो पहला मेडिटेशन, दूसरा 15 मिनट एक्सरसाइज, पर एक्सरसाइज ऐसी जिससे पसीना आए, ठीक है, नंबर टू एक्सरसाइज। नंबर थ्री क्या है, हमेशा और हमेशा पॉजिटिव सोचना। कोई भी चीज जो है, पॉजिटिव सोचने का मतलब क्या है, पॉजिटिव सोचने का मतलब ये है कि हम जो इंसान है वो शब्दों में नहीं सोचते, हम फोटोज में सोचते हैं, इमेजेस में सोचते हैं। तो अगर मैं बोलूं कि आप एक घोड़े के बारे में सोचिए तो आपको आपको घोड़ा दिखाई देगा। अगर मैं बोलूं हाथी के बारे में सोचें तो आपको हाथी लिखा हुआ नहीं दिखेगा, आपको एक असली का हाथी दिखेगा, है ना। तो आप शब्दों में नहीं सोचते, आप इमेजेस में सोचते हैं, ठीक है। इमेजेस में सोचने का मतलब यह है कि जिस इंसान को घबराहट होती है या डिप्रेशन होता है, परेशानी होती है किसी भी चीज की वजह से, वो चीजें उसको दिखती हैं, वो नजर आती हैं उसको। तो अगर फॉर एग्जाम्पल किसी को पानी से डर लगता है, या फिर किसी को हाइट से डर लगता है, या किसी को किसी इंसान से डर लगता है, किसी को किसी रिश्तेदारी में खटास हो रखी है, किसी लोगों से लड़ाई हो रखी है, तो उनसे परेशानी है, तो क्या होगा कि जब भी आप उसके बारे में सोचोगे आपको वो चीज बार बार दिखाई देगी, आपको वो लोग वापस दिखाई देंगे, आपको उनकी लड़ाई होती हुई वापस दिखाई देगी। तो क्या होता है, वो मन में वो चीज बार बार बनती है। तो आपको क्या करना है, आपको बस उस इमेज को, जो आपके मन में फोटो आ रही है, आपको फोटो को खत्म करना है। फोटो कैसे खत्म करोगे, जिस फोटो को
आपको अपनी आंख बंद करके एक चुटकी ऐसे करनी है और फोटो को करना है गायब। जैसे फोटो गायब हुई और फिर उसको रिप्लेस करना है। उसको रिप्लेस कैसे करना है? उसको रिप्लेस करना है एक ऐसी फोटो से जो आपको अच्छी लगती है, कोई ऐसा समय अपने जीवन का आपका जो बहुत अच्छा हो। इसका मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। अगर आपके दीवार पे कोई काले रंग का धब्बा है, आप उसको कैसे कैसे छुपाओगे? या तो आप उसके ऊपर पेंट कर दोगे, या तो आप उसके ऊपर फोटो लगा दोगे कोई दूसरी, है ना। सिंपल सी बात, अगर आपकी लाइफ में कोई ऐसी चीज है जो इतनी अच्छी नहीं है, तो आपको क्या करना है? आपको उसको किसी अच्छी चीज से उसके ऊपर फोटो लगा देना। तो अगर आपको कोई ऐसी चीज बार बार नजर आ रही है जो आपको अच्छी नहीं लग रही, तो इंसान क्या करता है बार बार, ये आप सबने महसूस किया होगा, आप हम क्या कहते हैं यार इसके बारे में नहीं सोचना, नहीं सोचना। क्यों बार बार ये दिमाग में आती है? नहीं सोचना इसके बारे में, नहीं सोचना, और हम यही बोलते रहते हैं और वो बढ़ती रहती है और बढ़ते जाते। मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ उसके लिए। अगर मैं आपको बोलूँ एक लाल हाथी के बारे में मत सोचो, एक लाल हाथी के बारे में मत सोचो, आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना एक बड़े से लाल हाथी के बारे में, चाहे कुछ भी हो जाए, आपको इस लाल हाथी के बारे में सोचना ही नहीं है। इसकी बड़ी से लाल रंग के कान है, बड़ी सी लाल रंग की सूंड है, आपको ऐसे लाल हाथी के बारे में नहीं सोचना। तो क्या आएगा दिमाग में? सिर्फ लाल हाथी ही आएगा। तो आप जितना वो चीज को बोलोगे नहीं सोचना, नहीं सोचना, नहीं सोचना, उतनी आपकी नींद और उड़ेगी। क्योंकि ये बोलने से कि नहीं सोचना, वो चीज और बढ़ जाती है। और हम यही करते हैं जिंदगी में सारे लोग। आपको सिंपल है, आपको रादर देन उसके बारे में ना सोचने की जगह कुछ ऐसी चीज के बारे में सोचो जो आपको बहुत अच्छी लगती है। तो ऑटोमेटिकली जो चीज अच्छी नहीं लगती वो रिप्लेस हो जाएगी। जैसे मैंने बोला, अगर कोई दीवार पे दाग धब्बा लगा है तो उसके ऊपर एक अच्छी सी फोटो लगा दो, वो धब्बा दिखना बंद हो जाएगा। अगर आपके मन में ऐसी फोटो आ रही है, ऐसी चीज आ रही है कि यार उससे लड़ाई हो गई थी, और आपको रात को नींद नहीं आ रही है, बार बार उसके बारे में सोचे जा रहे हैं, तो अब आपको क्या करना है? आपको आंख बंद करनी है और आपको एक ऐसी चीज के बारे में सोचना है जो आपकी लाइफ का बहुत ही अच्छा टाइम था। कहीं आप किसी ट्रिप पर गए हो, कहीं घूमने गए हो, या फिर आपने लाइफ में कुछ अचीव करा है, या फिर ऐसी कोई ऐसा कोई समय, ऐसा कोई मोमेंट, ऐसा कोई टाइम जो बहुत अच्छा था आपकी जिंदगी में। अब जैसे ही उसके बारे में सोचने शुरू हो गया, आपकी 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 बॉडी में अच्छे हार्मोन्स प्रोड्यूस होने शुरू हो जाएंगे। जो उस वक्त असली में हुए थे वो सेम हार्मोन्स अभी बनने शुरू हो जाएंगे। धीरे धीरे वो अच्छे हार्मोन्स आपको इतना अच्छा महसूस करेंगे कि आपको बढ़िया से नींद आ जाएगी। तो तीसरा, ये मतलब ये बहुत पावरफुल और क्विक ट्रिक है। लोग पूरी पूरी रात नींद ना आए क्योंकि किसी बारे में सोचना, कैसे हम इस थॉट को कंट्रोल करें, जबकि इसका इतना सिंपल का सलूशन है। किसी ऐसी चीज के बारे में सोचो जो आपको अच्छा फील कराती है। बात ही खत्म। सिंपल। वेरी वेल सेड डॉक्टर अक्षय, बहुत अच्छा बताया आपने। अक्सर लोगों को ये सिचुएशंस आती हैं बट पता नहीं होता कैसे बाहर निकलें। बिल्कुल, आपने बहुत बढ़िया बताया। आई एम श्योर पीपल विल लाइक इट, बट डेफिनेटली इट इज समथिंग व्हिच कैन बी टेकन अवे एज अ यू नो अ टेक अवे पॉइंट। तो मैंने काफी सारे टेक अवे पॉइंट्स में साथ साथ ही दिए जा रहा हूँ आपको। एक चीज मैंने आपसे पूछनी थी डॉक्टर अक्षय। हाँ जी। जो अभी पिछला एक साल निकला है हमारा, या 8-9-10 महीने निकले हैं, जो कोविड टाइम निकला है, कोविड टाइम इज प्रोबेबली ऐसा वक्त निकला है जो कि आज तक कभी, एटलीस्ट हमारी जिंदगी में कभी नहीं हुआ, एंड प्रोबेबली नेवर हैज हैपेंड बिफोर। इसका भी कहा जाता है कि काफी लोगों पे साइकोलॉजिकल इफेक्ट आया है बिकॉज ऑफ लॉकडाउन होने से और घर पे बंधे रहने से और बाहर ना निकलने से। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, ये तो देखने का नजरिया है। कई लोग मुझे ऐसे भी मिले जिन्होंने कहा कि बहुत बढ़िया हुआ उनके साथ, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने को मिला, ऑफिस जाने से छुट्टी मिली, घर पे वर्क फ्रॉम होम। कई लोगों का ये भी कहना है कि स्ट्रेस बढ़ गया। कई लोगों का ये भी कहना है कि एक ही फैमिली के साथ सुबह से शाम तक उन्हीं के बीच में अब लड़ाइयाँ भी होती हैं, ऑफिस में कब सुबह से शाम तक ऑफिस का ही काम करते रहते हैं। पहले तो था कि 5 बजे घर आ जाते थे, अब रात को 10-10 बजे तक काम करना पड़ता है घर पे बैठ के। तो अलग अलग लोगों के अलग अलग नजरिए हैं और कई लोगों ने अलग अलग चीजें बताई हैं। बट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज देखी गई है वो ये हुई है कि लोगों के रिश्ते दूर हो गए हैं। क्योंकि एक चीज जो इंसान को जानवरों से अलग करती है वो ये है कि इंसान अपने रिश्ते बनाकर रखता है। जानवर अपने से अपना मतलब रखते हैं,
जब खाना खाएंगे घूमना है घूमेंगे, पानी पीना है पानी पियेंगे, सोना पियेंगे, सब कुछ जानवरों का अपने से अपना मतलब। इंसानों का क्या डिफरेंट है, इंसान जानवर से इसलिए डिफरेंट है क्योंकि वो अपने रिश्ते बनाकर रखते हैं, तभी इंसान को बोलते हैं सोशल एनिमल्स। स्कूल में पढ़ा होगा आपने ह्यूमन बीइंग्स। और इस कोविड टाइम की वजह से सोशल ही अलग हो गया, सिर्फ एनिमल रह गया, तो हम क्या बन गए, जानवर बन गए। ठीक है, तो स्ट्रेस तो होगा ही। और हार्वर्ड स्टडी में ये देखा गया है, एक अगेन हार्वर्ड स्टडी कोट करूंगा, हार्वर्ड, और ये स्टडी जो है सुना होगा आप में से कई लोगों ने, कई बार न्यूज़पेपर्स में भी आई है, और पिछले 80 साल से स्टडी चल रही है, दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट स्टडी है, सबसे सबसे बड़ी स्टडी है दुनिया की, तो काफी रिप्यूटेड है। 3 जनरेशन से स्टडी चल रही है कि एक प्रोफेसर आए, साइंटिस्ट आए, वो रिटायर हो गए, उन्होंने दूसरे जनरेशन ऑफ प्रोफेसर को पास ऑन करी, वो भी रिटायर हो गए, उन्होंने तीसरी जनरेशन ऑफ, तो इतनी लंबी स्टडी है, पिछले 80 साल से चली आ रही है ये स्टडी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, और बहुत ही क्रेडिबल स्टडी है इसलिए। और उसमें ये देखा गया कि इंसान, अभी हम शुरू से हैप्पीनेस की बात कर रहे हैं, तो लास्ट टेक अवे पॉइंट आज का यही बोलूंगा कि इंसान, उन्होंने ये देखने की कोशिश की कि कौन से फैक्टर्स हैं जो इंसान की खुशी हैप्पीनेस को के लिए मैटर करते हैं, और देखा गया कि सबसे इंपॉर्टेंट रिश्ते हैं, उनकी रिलेशनशिप्स, क्योंकि उन्होंने क्या किया गया, हर चीज़ को स्टडी किया उन्होंने, जिसके पास ज़्यादा पैसा है, कम पैसा है, अच्छी जॉब है, जॉब नहीं है, कहाँ पे रहता है, बड़े घर में रहता है, छोटे घर में रहता है, इंडिया में रहता है, अमेरिका में रहता है, अच्छी जगह में रहता है, छोटी गली में रहता है, खुली जगह, सारी चीज़ें देखी उन्होंने, सारी चीज़, हर एक चीज़ देखी, और हज़ारों लाखों लोगों की देखी, और उन्होंने देखा कि किसी भी चीज़ से हैप्पीनेस पे फर्क नहीं पड़ रहा, जिसके पास बहुत पैसा है वो भी दुखी है, जिसका कम पैसा है वो भी दुखी है, जिसके पास बड़ी गाड़ी है वो भी दुखी है, जो छोटी गाड़ी है वो भी दुखी है, जिसके पास बहुत बड़ा घर है वो भी दुखी है, छोटा घर है वो भी दुखी है, जो अमेरिका में रह रहा है वो भी दुखी है, जो इंडिया में रह रहा है वो भी दुखी है, जो गाँव में रह रहा है वो भी दुखी है, जो शहर में रह रहा है वो भी दुखी है, किसी चीज से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, सिर्फ एक ही चीज से फर्क पड़ा, जिस इंसान के पास अच्छे रिश्ते हैं वो खुश है, और जिस इंसान के पास अच्छे रिश्ते नहीं है वो खुश नहीं है, ये एक ही चीज। और कोविड टाइम्स में क्या हुआ, वो रिश्ते दूर हो गए, क्योंकि आप एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे, बात नहीं कर, इसलिए स्ट्रेस बढ़ गया। तो क्या हो? अब क्या करना, क्या है करना, ये है कि अपनी रिश्ते वापस बनाने हैं। कोविड में ये देखा गया है कि लोगों को एक बहाना मिल गया, यार चल छोड़ना, हम आपका बहाना है, बोल देंगे कोविड है इसलिए नहीं कर पाए। पर अब ये बहाना दूर करना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करो, वो बहुत जरूरी है, मास्क पहने रखो, अपना डिस्टेंस बनाए रखो, क्योंकि प्रिकॉशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एट दिस टाइम। अब तो बस थोड़ा सा समय और रह गया, वैक्सीन आ चुकी है, थोड़ा सा समय और रह गया, इस थोड़े से समय में प्रिकॉशन बिल्कुल सबसे सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए इस वक्त, तो अब लास्ट टाइम है, अब तो जब ये कोविड बस जाने ही वाला है, तो इस समय पर तो सबसे ज़्यादा मास्क पहनो, सोशल डिस्टेंसिंग रखो, पर रिश्ते ज़रूर निभाओ अपने लोगों से, चाहे जूम पे बात करो, चाहे फ़ोन पे बात करो, या मास्क पहन के मिलो, पर ये रिश्ते जो है अपने, इनको अच्छे से मेंटेन करके रखो। तो जैसे मैं कई जगहों पे, मेरे को टॉक्स देने के लिए बुलाया जाता है, बड़ी बड़ी कंपनीज में बुलाया गया मुझे, गूगल जैसी कंपनी, अमेजोन, फेसबुक ऐसी कंपनीज में मुझे बुलाया जाता है टॉक्स देने के लिए, तो मैंने उनकी कंपनी में एक्चुअल, अगर आप नहीं मानेंगे, उनकी जो एक्चुअल पॉलिसीज हैं उनमें चेंज करवाया मैंने वर्डिंग, और उन्होंने चेंज करा भी। तो जैसे लोग सोशल डिस्टेंसिंग बोलते हैं, मैंने उनको बोला आप सोशल डिस्टेंसिंग ना बोलें, आप इसको सिर्फ फिजिकल डिस्टेंसिंग बोलें, सोशली आपको अभी भी एक दूसरे से रहना है, तो फिजिकल डिस्टेंसिंग बोलें, सोशल डिस्टेंसिंग ना बोलें, अपने अपने मन से, अपने इमोशन से लोगों से फिर भी जुड़े रहिए, सिर्फ फिजिकली दूर दूर रहिए। So rather than calling it social distancing, call it physical distancing, और अपनी सोसाइटी से अच्छा रिश्ते रखिए, क्योंकि वही एक चीज़ है जो आपकी हैप्पीनेस को बढ़ाती है, कि कितने अच्छे रिश्ते हैं आपके, चाहे दोस्तों से हो, चाहे रिश्तेदारों से हो, चाहे वर्किंग कॉलीग्स से हो, चाहे किसी से भी हो, चाहे पड़ोसियों से हो, जितने अच्छे रिश्ते होंगे उतने अच्छे, उतने ज़्यादा खुश रहोगे आप लाइफ में, ये रिसर्च के। वेरी वेल सेड, बड़ा अच्छा बताया आपने, सोशल डिस्टेंसिंग और फिजिकल डिस्टेंसिंग का जो फर्क बताया आपने, दैट इज एनीवे डॉक्टर अक्षय थैंक यू वेरी मच, आपके साथ आज डिस्कशन करके बहुत अच्छा लगा। आपके की टेक अवे पॉइंट्स हम समझ रहे हैं कि अपना पर्पस और अपने प्लेजर्स आप उनको फॉलो करो, इट्स वेरी वेल सेड एंड वेरी राइटली सेड, एंड डेफिनेटली जो आपने बताया कि थोड़ी एक्सरसाइज करो, मेडिटेशन करो, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स, वेरी
स्मॉल थिंग्स इजीली कैन बी डन एंड हम कई बार इसको नजरअंदाज कर देते हैं. सो एनीवे थैंक यू वेरी मच. इट वाज अ नाइस सेशन एंड वी होप दैट वी विल मीट अगेन एंड लुक फॉरवर्ड फॉर सच सेशंस अगेन. एंड थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग. इट अच्छा लगा, आप लोगों ने वक्त निकाला, आप लोग आए और आपने सुना, आपने उसको आपका अच्छा लगा, आपने कमेंट्स अच्छे दिए हैं. We are all, this gives us more encouragement and more pleasure. Thank you. Thank you, Dr. Thank you. Thank you very much. Thank you, everyone. Bye.